फ्रेंड्स, इस पौधे का नाम है पिटूनिया। यह दक्षिण अमेरिकी मूल का एक सजावटी पौधा है। फूल बहुत सॉफ्ट रहता है इसका। फूल का जो शेप है वो एक फनल टाइप का रहता है, जैसे घर में हम लोग कुप्पी इस्तेमाल करते हैं उस तरह का रहता है। देखिए कुप्पी बनी हुई पूरी फनल टाइप का है। फूल बहुत सॉफ्ट रहता है। गर्मी में भी अप्रैल के महीने में जो हीट रहती है उसको भी आराम से एब्जॉर्ब करता है, बिल्कुल मुरझाता नहीं है और पूरे दिन खिला रहता है। अलग अलग कलर में आता है, सफ़ेद, बैगनी, लाल, पीला, नीला। यह एक जड़ी बूटी वाला पौधा भी है। लोग इसे जड़ी बूटी के तौर पे भी इस्तेमाल करते हैं। यह पौधा पूरे साल चलता है, पूरे एनुअली पौधा कहलाता है ये। इसको लोग अपने घर के गार्डन में, टेरेस के गार्डन में इस्तेमाल करते हैं। आप सजा सकते हैं इसको लाके, बहुत ही शानदार लगता है। थैंक यू फ्रेंड्स।